क्या उंगलियों से कड़ाके निकालने से उंगलियों में आर्थराइटिस आता है, उंगलियां टेढ़ी होती हैं या जोड़ खराब होते हैं या नहीं? इस चीज को टेस्ट करने के लिए एक साइंटिस्ट है, उनका नाम है डॉक्टर डोलंड अंगर। उन्होंने एक रिसर्च की और उन्हें इस रिसर्च के ऊपर नोबेल प्राइज भी मिला। 60 साल ये एक्सपेरिमेंट था जो उन्होंने अपने हाथ पे अपने ऊपर किया। क्या एक्सपेरिमेंट था? एक हाथ से वो कड़ाके निकालते थे रोजाना, दूसरे हाथ से उन्होंने कभी जिंदगी में कड़ाके नहीं निकाले। और 60 साल गुजरने के बाद उन्होंने बाकायदा तौर पे दोनों हाथों को चेक किया, उसके एक्सरे सिटी स्कैन वगैरह करवाए, जिससे पता चला कि दोनों हाथों की हेल्थ ठीक थी, दोनों हाथों में जोड़ों की सेहत बराबर थी, कोई जोड़ खराब नहीं हुए, किसी किस्म की उंगलियां टेढ़ी नहीं हुई। अब ये जो उंगलियां लोगों की अक्सर टेढ़ी होती हैं या कड़ाके निकालने के बाद जो दर्द होती है, अक्सर लोगों को जो कड़ाके निकालते थे दर्द हो गई, ये क्यों होती है? ये भी तो नॉर्मल है, लोगों को दर्द निकलती है। उसकी वजह ये है कि हमारे उंगली के कड़ाके निकालने से जो आपका कड़ाके निकालने का तरीका है वो गलत है। बेसिकली कड़ाका निकालना जोड़ के लिए नुकसानदेह नहीं है, आपका निकालने का तरीका उसको खराब कर देता है। मिसाल के तौर पर लोग किस तरह निकालते हैं, उंगली को पीछे की तरफ लेके जाएंगे, उंगली का जो नेचुरल मैकेनिक्स है वो खराब होती है, पीछे की तरफ जाती है, तो इससे फ्यूचर में टेढ़ापन आ सकता है। कई लोग उंगली को ऐसे टेढ़े कड़ाके निकालते हैं, इस तरह टेढ़े करके, कई लोग ऐसे दबा के ये कड़ाके निकालते हैं। इससे क्या नुकसान होता है कि आपके ज्वाइंट्स पे गलत मैकेनिकल लोड की वजह से प्रेशर रहता है और इसमें फिर कोई अंदर वेर एंड टेयर होगा, तो फिर आपको दर्दें होंगी, फिर इसकी वजह से उंगलियां टेढ़ी होंगी। तो अगर आपको कड़ाके निकालने का शौक है, आपको तरीका ही होना चाहिए कि उंगली को जोड़ जिस तरह है, आपने इस जोड़ में ट्रैक्शन पैदा करनी है, फासला पैदा करना है ताकि वो कड़ाका निकले, इसको इसी डायरेक्शन में मूव करना है कि जोड़ की पोजीशन भी खराब ना हो और आपको बाद में दर्द का रिस्क ना हो। वैसे रिस्क ही नहीं है, इस तरह आप कड़ाका निकाल सकते हैं, लेकिन कड़ाका निकालने से होता क्या है? होता ही है कि हमारा जोड़ फौरी तौर पर रिलैक्स हो जाता है, हमें सूथनेस का एहसास होता है, रिलैक्सेशन का एहसास होता है। मैं कड़ाका निकालने से ज्यादा प्रेफर करता हूं कि आप स्ट्रेच कर लें। उंगलियों को अगर आप स्ट्रेच करेंगे प्रॉपर, तो उसका फायदा ये होगा कि जोड़ों में भी रिलैक्सेशन आएगी, मसल्स में भी रिलैक्सेशन आएगी, और आपके मसल्स जितने मूवमेंट में रहेंगे उतना आपको रिलैक्सेशन का एहसास रहेगा। बहरहाल, कड़ाका निकालने से आपके जोड़ कमजोर नहीं होते, बस गलत तरीके से ना किया करें ये वाला काम, ताकि आपको फ्यूचर में दर्द वगैरह ना हो।